देखो आपको एक चीज़ समझा देता हूँ कि क्या होता है कि जैसे स्पाइन इनकी भैया की क्या है कि टाइट है, समझो ना, ये कई कारणों से टाइट हो जाती हैं। जैसे कि डाइजेशन सही ना होना, ज़्यादा मैदे वाले मसाले वाली चीज़ें, ऑयली चीज़ें ज़्यादा खाएंगे ना तो बॉडी टाइट हो जाएगी। क्यों? इसलिए एसिड बन जाता है बॉडी में एसिड बनेगा, बॉडी टाइट हो जाएगी, जकड़ी जाएगी। तो फिर उसमें सबसे पहले जॉइंट जो पहला नंबर होता है ना टाइटनेस का, ये स्पाइन होती है। स्पाइन में फिर क्या है कि गर्दन में जकड़न होगी, लंबर एरिया में जकड़न होगी, और गर्दन में सर्वाइकल एरिया में पेन महसूस होना स्टार्ट हो जाएगा, समझो ना, ये कारण होता। तो हमने क्या कि डाइजेशन को सही रखना है।